स्टूडेंट टुडे वी विल डिस्कस डिफरेंट टाइप्स ऑफ बैंक कस्टमर्स। बैंक में डिफरेंट टाइप्स के कस्टमर्स होते हैं, हर की कंडीशंस अलग अलग होती है। और बैंकिंग लॉ एंड प्रैक्टिस में आपके एक लेसन है, उसका नाम है, टॉपिक है, आप सिलेबस में ऑलमोस्ट उस कंटेंट में आता है, स्पेशल टाइप ऑफ कस्टमर। वेल फर्स्ट ऑफ ऑल आई वॉन्ट टू डिस्कस अबाउट माइनर। देन माइनर according to Indian Majority Act 1875, Section 3. Section 3 is related the definition of minor, that who is said to be minor. Then a person who has not completed the age of 18 year, then it is said to be minor. एक person जिसने अपनी 18 year की age complete नहीं की है, then it is said to be as a minor. And not competent to enter into a valid contract, and he has no right to enter in any types of contract. Then minor can open an account in any types of banks, nationalized bank or non-nationalized bank. Minor has right to open an account, and a bank should open the account of minor. Minor account open कर सकता है और bank की responsibility है कि उसको minor का account open करना पड़ेगा। एंड आफ्टर 18 ईयर ही हैज राइट टू ऑपरेट दिस अकाउंट, बट माइनर हैज नो राइट टू ऑपरेट हिज अकाउंट बिफोर 18 ईयर। द अकाउंट इज ओपन बाय हिज नेचुरल गार्जियंस। बैंक में माइनर अकाउंट ओपन कर सकता है, बट ही हैज नो राइट टू ऑपरेट द अकाउंट बिफोर 18। हिज नेचुरल गार्जियन हैज राइट टू ऑपरेट द अकाउंट। नेचुरल गार्जियंस it means they are not appointed from court. In Hindu joint family, father is known as natural guardian. Father has right to operate the account of minor. After the death of father, mother has right to operate the account of a minor, and before 18 year. But according to Muslim Act, father has right and father is natural guardian, and after the death of father, father's father has right to operate the minor account. Or a person whose name is written in will has right to operate in minor account. Then in Hindu, father is natural guardian as well as mother is natural guardian. Both can operate the account. Separate they have operate the account. As I am operating the account of my minor child, and my husband operate my elder minor child, and I am younger. तो दोनों का दोनों account operate कर रहे हैं, because we have right to operate the minor account. Then bank should open the account of a minor. He can open only 7 account. Then a minor has right to open only 7 account. Minor ka only 7 account open ho sakta hai. He has no right to open any types of other account as current account, etc. Current account open nahi ho sakta, and overdraft facility should not allowed to minor. Minor person ke account mein overdraft facility nahi ho sakti hai. Then he has right to can deposit money. He has right to deposit money. Money deposit करने bank में जा सकता है, and he can open saving account, and it will be operated by his natural guardian, his or her natural guardian, जो भी उसके natural guardians होंगे, उसके through उनका account को operate किया जाएगा. He has no right to sign any types of negotiable instrument. According to Indian Negotiable Instrument Act 1881, a minor has no right to sign any types of negotiable instrument as check, draft, promissory note, etc. He has no right. So he cannot sign any types of check. His guardian sign check, then he can withdraw the money from the check. Then what precaution must be kept by a bank when opening an minor customer account? जब एक बैंक के थ्रू एक माइनर कस्टमर का अकाउंट ओपन किया जाता है, देन
At that times, many types of precaution must be kept by bank. Bank through many types की precautions और उनको जो है वो देखा जाता है. Then first of the precaution is related from death of bird. First, bank should check. Then minor clear. Below 18 year person is said to be minor according to bank, but in England 21 year is limited to the minor. In England 21 year old person is known as before 21 year, after 20 year he will include in majority, and before 20 year he is known as minor person in UK, but in India 18 year is the age of minor. First of all, date of birth. Bank should check the date of birth of a minor person in a legal document. With a legal document, for example, birth certificates, 10th marksheet, it may be possible कि 10th marksheet उसके पास हो, और it may be possible कि उसकी date of birth का जो certificate हो, एक लीगल डॉक्यूमेंट होना चाहिए जिसके थ्रू उसकी बैंक कैन गेट द नॉलेज ऑफ डेट ऑफ बर्थ अ माइनर अकाउंट. देन फर्स्ट प्रिकॉशन विच इज केप्ट बाय बैंक विच इज रिलेटेड फ्रॉम द बर्थडे डेट ऑफ माइनर कि उसकी बर्थ की डेट क्या है, उसकी बेसिक नॉलेज होनी चाहिए. सेकेंड प्रिकॉशन, नॉट अलाउड टू ओपन इन करंट अकाउंट. सेकेंड प्रिकॉशन, नॉट अलाउड टू ओपन एनी टाइप्स ऑफ करंट अकाउंट. Minor has no right to open current account and not allowed to overdraft facility. If bank allowed, bank open by mistake a current account and allowed overdraft facility, then bank is responsible for it if minor not able to pay the overdraft. Then second precaution, only saving account. Minor has right to open only saving account, FD account, RD account, FD account with his natural guardian. सब पे उसके natural guardian के sign होंगे. Minor अपने हिसाब से sign करना चाहे तो वो साथ में sign कर सकता है, but उसके sign valid नहीं होंगे. जैसे मेरे minor son की जो आई है checkbook, तो उस पर मेरा ही नाम आया है, but account किसका है, समीर मानपानी का है. संगीता मानपानी आया है ऊपर, और नीचे आया है फिर समीर मानपानी. Then I has right to sign here and my son sign here. और son के sign नहीं होते हैं तो भी मुझे payment जो है वो मिल जाता है. तो ये precaution bank को minor के account में second precaution रखनी चाहिए कि not allowed to open current account. Minor का current account open नहीं होना चाहिए. Then third, no loan either secure or unsecured is provided to the minor account. Minor को जो है आप किसी भी तरीके से आप उसको secured और unsecured loan provide नहीं कर सकते हो. Secured and unsecured loan. Minor is not responsible to pay any types of loan according to Indian Contract Act. Minor से आप अगर उसने कुछ भी assets as a रखी है आपको और इन फ्यूचर वो पे नहीं कर सकता है, देन बैंक हैज नो राइट टू सेल हिज एसेट्स. सेल हिज एसेट्स, माइनर की एसेट्स को आप सेल नहीं कर सकते. बाय मिस्टेक बैंक इशूड सिक्योर्ड लोन इन रेफरेंस ऑफ एनी टाइप्स ऑफ एसेट्स एंड माइनर हैज फेल टू पे द लोन, देन बैंक हैज नो राइट टू सेल हिज एसेट्स. बैंक को राइट नहीं है कि वो उसकी एसेट्स को सेल कर सकता है. एंड अनसिक्योर्ड लोन, इफ माइनर फेल देन अनसिक्योर्ड लोन इज कन्वर्टेड टू बाय डेट्स. देन थर्ड, माइनर इफ द गार्जियन डाइज बिफोर माइनर अटेंडिंग मेजोरिटी, इफ द गार्जियन डाइज, उसके गार्जियंस की डेथ हो जाती है बिफोर अटेंडिंग मेजोरिटी. बिफोर अटेंडिंग मेजोरिटी इट मीन्स 18 ईयर्स कंप्लीट नहीं हुए हैं,
The balance account should be paid to the minor on the majority. सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल माइनर के पेरेंट्स की डेथ हो गई, देन बैलेंस जो भी है आपके अकाउंट में, बैलेंस विल पे टू माइनर आफ्टर कंप्लीटिंग मेजोरिटी. जब वो 18 ईयर कंप्लीट कर देता है देन बैंक विल प्रोवाइड दिस अमाउंट टू, या उसको प्रोवाइड कर दिया जाता है. डाइज इन द अकाउंट और ए पर्सन अपॉइंटेड बाय द कोर्ट, और ए पर्सन अपॉइंटेड बाय द कोर्ट, अगर किसी पर्सन को कोर्ट ने उसका गार्जियन अपॉइंट किया है, किसी भी पर्सन को अपॉइंट किया है, देन बैंक उसके गार्जियन का अपॉइंटमेंट लेटर लेकर के, जो भी अपॉइंटमेंट लेटर विच इज इश्यूड बाय कोर्ट, देन बैंक शुड टेक ए कॉपी ऑफ हिज गार्जियंस एंड देन प्रोवाइड द अमाउंट ऑफ द पर्सन विच इज अपॉइंटेड बाय कोर्ट. देन This precaution is related that the parents die before completing 18 years, then bank will provide balance after completing 18 years or a person to appointed by the court. Next है, in case if minor dies, minor की death हो जाती है, The balance of account is permitted to be withdrawn by the guardian. तो बैंक जो है वो उसके जो भी गार्जियन है उन गार्जियन को परमिशंस दे देता है कि they have right to withdraw the amount from bank. बैंक से वो उस अमाउंट को withdraw कर लेते हैं. तो ये precautions बैंक को चेक करनी पड़ती है कि who is withdrawing the amount from a minor account. The next day, a minor become an agent. A minor can appointed become an agent, but banker should obtain authorizations from the principal regarding power. अब ये account ये है कि a minor can appointed. एज एन एजेंट, माइनर को एज एन एजेंट जो है वो अपॉइंट किया जा सकता है, बट बैंकर को एज एन एजेंट अपॉइंट करने से पहले उसका जो भी एम्प्लॉयर है, जिसने भी उसको अपॉइंट किया है, उससे उसके ऑथोराइजेशन का एक जो लेटर है वो लेटर ऑब्टेन करना होगा कि उसके माइनर के पावर कहाँ तक है, उसको उसने क्या क्या राइट्स प्रोवाइड कर रखे हैं, उसके पावर क्या क्या है, ये बैंकर को ऑब्टेन कर लेना चाहिए. क्योंकि एज एन एजेंट ही हैज राइट टू ऑब्टेन एनी टाइप्स ऑफ लोन, एनी टाइप्स ऑफ विड्रॉल ऑफ अमाउंट एक्सेट्रा. तो माइनर को जब एज एन एजेंट ऑब्टेन किया गया है, देन बैंक ने अगर लोन प्रोवाइड कर दिया है विदाउट द परमिशन ऑफ एम्प्लॉयर, देन बैंक बिकम रेस्पॉन्सिबल फॉर दिस फॉल्ट, और बैंक को वो लोन पे नहीं किया जाएगा. इसलिए बैंक एज एन एजेंट अपॉइंट करने से पहले बैंक को ये प्रिकॉशन चेक करनी चाहिए. ए माइनर हैज नो राइट टू प्रोवाइड गारंटी, आफ्टर ऑल माइनर को राइट नहीं है एनी टाइप्स ऑफ गारंटी प्रोवाइड करने की. देन माइनर हैज नो राइट टू प्रोवाइड एनी टाइप ऑफ गारंटी, उसके थ्रू गारंटी के बिहाफ पर, उसकी गारंटी के बिहाफ पर बैंक को जो है किसी अदर पर्सन को लोन इशू नहीं करना चाहिए. इफ बैंक इशूड एनी टाइप्स ऑफ लोन ऑन द बिहाफ ऑफ गारंटी ऑफ माइनर पर्सन, देन बैंक इज रेस्पॉन्सिबल इफ द थर्ड पार्टी इज नॉट पे द लोन. अगर थर्ड पार्टी लोन पे नहीं कर सकती और फेल इन पे टू लोन फेल हो जाती है, देन बैंक माइनर की गारंटी के बिहाफ पर माइनर से उसकी रिकवरी नहीं कर सकती है. तो बैंक शुड नॉट एक्सेप्ट एनी टाइप्स ऑफ गारंटी फ्रॉम अ माइनर पर्सन. माइनर की एसेट्स के बिहाफ पर भी इफ अ माइनर वांट टू कैप्ट एज हिज एसेट्स, तो उसकी एसेट्स के बिहाफ पर भी अगर बैंक के थ्रू लोन इश्यू कर दिया गया है, देन इस एसेट्स को सेल करने में भी प्रॉब्लम आती है. अगर ये किसी थर्ड पर्सन के लिए दिया गया है तो इसको सेल करने में जो है बैंक को बहुत प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी, एंड बैंक हैज नो राइट टू सेल दिस टाइप ऑफ एसेट्स.
then bank should not provide any types of लोन टू ए माइनर पर्सन. माइनर पर्सन को बैंक को लोन इश्यू नहीं करना चाहिए, उसके लिए बैंक रेस्पॉन्सिबल हो सकता है. अब अ ज्वाइंट अकाउंट विथ माइनर एज ए पार्टनर और एज एन एजेंट, माइनर पर्सन एक ज्वाइंट अकाउंट ओपन कर सकता है. माइनर पर्सन के थ्रू ज्वाइंट अकाउंट ओपन किया जा सकता है. देन ज्वाइंट में ही हैज नो राइट, he has no right उसको किसी स्टाइल का कोई राइट नहीं है. एज एन एजेंट है, देन एम्प्लॉयर ने जो राइट्स उसको प्रोवाइड करे हैं बैंक को उनको फॉलो करना चाहिए. माइनर इट मे बी पॉसिबल कि माइनर एक पार्टनर हो आपका एंड बैंक प्रोवाइड दिस पार्टनरशिप फॉर लोन, देन माइनर पार्टनर इज नॉट रेस्पॉन्सिबल टू पे लोन. माइनर को आप उस लोन के लिए रेस्पॉन्सिबल नहीं कर सकते हो इफ माइनर इज अ पार्टनर. देन माइनर किसी अदर पर्सन के साथ ज्वाइंट में आ जाता है. सपोज कीजिए एक माइनर पर्सन है और उसने ज्वाइंट अकाउंट ओपन करा है किसी भी रिलेटिव के साथ, फ्रेंड के साथ, ब्रदर के साथ, और दोनों ने मिलकर के बैंक के थ्रू लोन इश्यू किया है. देन हिज ब्रदर इज रेस्पॉन्सिबल फॉर लोन, माइनर इज नॉट रेस्पॉन्सिबल फॉर लोन. माइनर को आप किसी स्टाइल के लोन के लिए नहीं होना चाहिए. देन माइनर का अकाउंट ओपन होता है, बट माइनर को क्या राइट्स हैं, उसकी क्या रेस्पॉन्सिबिलिटी है, ये बैंक को एक्सप्लेन कर देना चाहिए. माइनर के अकाउंट को ऑपरेट करने के लिए बैंक को अ लॉट ऑफ प्रिकॉशंस होता है विच इज केप्ट बाय बैंक. बैंक को उसकी प्रिकॉशंस को केप्ट रखना पड़ता है कि उसको बैंक के थ्रू चेकबुक दी जाती है, उस अकाउंट से चेकबुक जाती है, बट चेकबुक के उसके गार्जियन के साइन होते हैं. एज एन एजेंट है तो उसके लिमिटेशंस क्या है, क्योंकि एजेंट के फंक्शन के लिए उसका एम्प्लॉयर रिस्पॉन्सिबल होता है. तो माइनर अगर एजेंट है देन अगर उसने लोन लिया है, विड्रॉल किया है, देन इज एम्प्लॉयर इज रेस्पॉन्सिबल फॉर दिस टाइप ऑफ टास्क. नॉमिनेशन की एक प्रोसेस होती है बैंक अकाउंट में. देन अ माइनर इज अपॉइंटेड, ए माइनर इज अपॉइंटेड एज एन नॉमिनी. Any types of account, a person is appointed minor as nomination, then bank has right to accept this type of nomination. Minor को आप अपने account का nominee जो है वो declare कर सकते हो, but after आपकी death हो गई और minor ने 18 year complete नहीं किए हैं, then bank should not provide any types of balance to minor. ये bank को ध्यान रखना चाहिए. जैसे मेरे account में nominee my son है, बट अगर मेरी डेथ हो जाती है एंड ही इज नॉट कंप्लीटेड येट 18 इयर्स, देन आफ्टर 18 इयर्स बैंक शुड प्रोवाइड हिम द बैलेंस ऑफ माय अकाउंट अमाउंट. नेक्स्ट आता है ड्रंकर. सेकंड टाइप्स ऑफ बैंक कस्टमर है ड्रंकर. ड्रंकर देन अकॉर्डिंग टू इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 सेक्शन 12, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 सेक्शन 12, ए पर्सन हु हैज ड्रंक बिकम द पर्सन ऑफ अनसाउंड माइंड, देन इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट इज नॉन ड्रंकर एज ए अनसाउंड माइंड पर्सन. अनसाउंड माइंड पर्सन, एन अनसाउंड माइंड पर्सन हैज नो राइट टू एन to operate any types of valid contract. And if he enter into a contract when he is drunk, it become void in the eyes of laws. Then this type of contract is invalid contract in the eyes of law. एक drunker person's bank account open करा लेता है. Suppose कीजिए कि मैंने अभी bank account open करा लिया, but I drink and enter into the bank and do any types of banking activities, then it is not valid. Bank को
फुल प्रिकॉशंस को कैप्ट करना चाहिए कि जब कोई पर्सन बैंक में एंटर होता है तब उस टाइम उसकी कंडीशंस क्या होती है, उस टाइम वो ड्रंकर नहीं होना चाहिए किसी स्टाइल्स का, उस एडिक्ट नहीं होना चाहिए किसी नशे का, उसे नशा नहीं करना होता है। बैंक ओनली यही प्रिकॉशंस रख सकता है। बट इन डे टाइम्स आई हैव नोट टेक एनी टाइप्स ऑफ पैक, बट एट नाइट आई ऑलवेज टेक ए पैक, बट आफ्टर मॉर्निंग आई फील फ्रेश एंड गो बैंक एवरी डे गो इन बैंक। देन बैंक के बाद ये प्रॉब्लम हो जाती है कि इफ आई हैव डीलिंग एज अ ड्रिंकर पर्सन और अ साउंड माइंड पर्सन, बट ये क्या होता है कि ड्रिंकिंग एक फैशन हो चुका है इन रिसेंट टाइम्स। तो बैंक के कैंपस में आपकी कंडीशंस किस स्टाइल्स की है, बैंक ओनली वही प्रिकॉशन रखता है कि उस वक्त आपने जो साइन किया हुआ चेक है आपके हाथ में, अगर पेमेंट का चेक है देन इट इज नेसेसरी टू विटनेस बाय टू पर्सन हु इज नॉन द ड्रंकर पर्सन। ऑलमोस्ट एनी टाइप्स ऑफ विड्रॉलिंग की जब कंडीशंस आती है और बैंक को ये मालूम है कि आई एम एडिक्ट और ऑलमोस्ट मैं ड्रिंकिंग करती हूँ, देन एट द टाइम ऑफ विड्रॉल टू विटनेस नेसेसरी, टू विटनेस को नेसेसरी कर देना चाहिए बैंक को और उसके बाद बैंक को उसका पेमेंट करना चाहिए। ड्रंकर वैलिड कॉन्टैक्ट के योग्य नहीं है, बट आपने अकाउंट ओपन कराया उसके बाद आप ड्रिंकिंग करते हो, ड्रिंकिंग कंडीशन में अकाउंट ओपन नहीं करना चाहिए। कि ड्रिंकिंग कंडीशन में अगर कोई पर्सन बैंक में एंटर होना चाहिए होता है और वांट टू एज ए कस्टमर ऑफ ए बैंक और वांट टू ऑपरेट एनी टाइप्स ऑफ अकाउंट, तो बैंक को अकाउंट ओपन नहीं करना चाहिए। तो ड्रिंकर के लिए ओनली यही प्रिकॉशन रखनी चाहिए कि बैंक कैंपस में उसकी उसके माइंड की कंडीशंस किस स्टाइल्स की है और वो किस स्टाइल का ट्रांजेक्शन करने के लिए आता है। जब आप डिपॉजिट कराते हो तो किस स्टाइल की कोई प्रिकॉशंस कैप्ट नहीं करनी चाहिए, अकाउंट में कोई भी आपके डिपॉजिट करा सकता है, बट एट द टाइम ऑफ विड्रॉल प्रिकॉशन इज मस्ट नेसेसरी। तो बैंक को ऑलमोस्ट चेक पर या किसी लेटर पर टू विटनेस के सिग्नेचर कराने के बाद विड्रॉल अमाउंट को करना चाहिए, ये प्रिकॉशन बैंक को रखनी चाहिए। तो दो टॉपिक आज क्लियर हो गए। नेक्स्ट लेसन में मैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ बैंक कस्टमर के बारे में आपको कंटिन्यूस एक्सप्लेन करती रहूंगी।